Once again. Hi guys, welcome back to my channel to delicious food and mood. delicious food and mood एक दफ़ा फिर से हाजिर है एक नई रेसिपी के साथ जिसका नाम है हांडी चिकन फ्राई विद चिली जिंजर फ्लेवर। ऐसे बहुत ही यम्मी एंड डिलीशियस रेसिपी एंड यूनिक स्टाइल की रेसिपी है जिसके अंदर हम अपनी चिकन को प्रिपेयर करेंगे हांडी के अंदर एंड इट्स वेरी काइंड ऑफ देसी लुक एंड इट्स बिकेम अ वेरी प्रोफेशनल कुकिंग। सो अब हम अपने फर्दर कंटिन्यू करते हैं। इससे हम आपको अपने इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन करवा दें। सो लेट वी शो यू आवर इंग्रेडिएंट्स। हियर वी गो चिकन एंड विच इज़ अबाउट 1.5 kg. You can see we having a chicken 1.5 kg and here we having a yogurt and it's half cup and here we having 2 tomatoes and 2 onions which are large size and it's julienne chopped and here we having green chilies which are 3 green chilies which is slicedly cut and 2 tablespoon of minced garlic. ये हमारा जिंजर है जिसको हमने हाफ कट करके उसको स्लाइस्ड कर लिए थे। मेरे पास 3 टेबलस्पून के करीब लेमन जूस है। ये मेरे पास चिकन पाउडर। सो लेट्स स्टार्ट आवर रेसिपी। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं हमने फ्लेम ऑन कर दिया। ये हमने हांडी ली है एंड यू कैन सी दिस इज आवर हांडी। सो अब हम इसके अंदर अपना ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल हमारा 5 to 6 टेबलस्पून्स के करीब हमने ऑयल ऐड कर दिया है एंड नाउ हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे नेक्स्ट देखते हैं। तो गाइस अब हम इसके अंदर अनियंस ऐड करेंगे जो कि जूलियन कट अनियंस हैं एंड हम इसके अंदर 2 लार्ज साइज के अनियंस ऐड कर देंगे। यू कैन सी हमने ऐड कर दिए हैं। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं जो कि हमारे प्याज है इस टाइम पोजीशन में जा रहे हैं। हमने इसको पूरा प्रॉपर्ली गोल्डन करना है। यू कैन सी गाइस आप लोग देख सकते हैं हमारे जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। मैं इसी कलर में प्याज रहते हैं इट्स डन। सो अब हम इसके अंदर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि चिकन ऐड करेंगे जो कि 1.5 kg के करीब है वो हम ऐड कर देंगे। तो गाइस अब हम अपनी चिकन को अच्छी तरीके से भून लेंगे। बिफोर चिकन की बुनाई करने से पहले अब हम इसके अंदर अपना गार्लिक ऐड करेंगे जो कि हमारे पास 2 टेबलस्पून के करीब गार्लिक है मिंस्ड गार्लिक है। हम मिंस्ड गार्लिक ऐड कर देंगे अपना। हमने ऐड कर दिया है एंड नाउ हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे जो कि हमारे पास हाफ टी स्पून के करीब ज़ीरा यानी क्यूमिन चला गया है एंड ब्लैक क्यूमिन ऐड करेंगे काला ज़ीरा हाफ टी स्पून करीब एंड ना अगेन हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। इसके अंदर अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे जो कि हमारे पास हाफ टी स्पून के लिए ब्लैक पेपर चला गया एंड ये हमारे पास कोरिएंडर पाउडर 1 टीस्पून के लिए चला गया एंड नाउ अब हम इसके अंदर फर्स्टली हम मिक्स करेंगे एंड देन फर्दर कंटिन्यू करेंगे अपने बाकी स्पाइसेस को ऐड करने में। एंड नाउ अब हम इसके अंदर अपना चिकन मसाला ऐड करेंगे जो कि हमारे पास 1 चिकन हांडी मसाला ऐड करेंगे जो कि हमारे पास 2 टेबलस्पून के करीब है। अब हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। एंड नाउ हम इसके अंदर अपनी
योगर्ट ऐड करेंगे जो कि हमारे पास हाफ कप के करीब है। अगेन मिक्स कर लेंगे। गाइस आपको एक बात बताते चलूँ कि हांडी में खाना बनाने से जो टेस्ट है ना वो और भी डबल हो जाता है, यानी कि और भी मज़े वाला हो जाता है। मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने से बहुत उसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही यमी हो जाता है, इसका और भी टेस्ट इनहेंस होता है। अब हम इसके अंदर सॉल्ट ऐड करेंगे जो कि हमारे पास 1 टीस्पून के करीब चला गया। 1 एंड ये हमने सॉल्ट ऐड अपना कर दिया है जो कि 1 टीस्पून के करीब है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। सो गाइस अब हम अपने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि टोमेटोज़ ऐड करेंगे। हमारे पास 3 टोमेटोज़ हैं जिनको हम डाल के आँच अपनी स्लो कर देंगे एंड देन इसका छिलका यानी कि इसका जो कवर पील कर लेंगे लाइक दिस। एंड नाउ स्लो फ्लेम पे हम इसको कवर कर देंगे एंड बिफोर कवरिंग वी आर गोइंग टू ऐड 3 टेबलस्पून ऑफ लेमन जूस। हमने ऐड कर दिया, हम कवर कर देंगे लो फ्लेम पे फॉर 2 मिनट्स। तो गाइस लेट्स चेक इट आउट आवर हांडी। व्हाट्स द कंडीशन, यू कैन सी, आप लोग देख सकते हैं ये बन रहा है, कुक हो रहा है। एंड आप देख सकते हैं हमारे टमाटर है, टोमेटोज वो भी अंदर मिक्स आउट हो चुके हैं एंड इसको हमने पील रिमूव कर लिया था। एंड आप हम अच्छे से तरीके से मिक्स करेंगे। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि जो कि हमारा हांडी वो ऑलमोस्ट डन होने वाली है। अब हम इसके अच्छे तरीके से बनाई करेंगे एंड देन इसके अंदर हम अपनी जिंजर एंड चिलीज़ को ऐड करेंगे। अब हम इसके अंदर अपने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे जो कि हमारे पास जो चिलीज़ है ये हमारी 3 है, हमने इनको स्ट्रेट कट कर लिया है, ये हम सारी ऐड कर देंगे। ये हमारा गार्लिक और सॉरी जिंजर है जो कि हमने आपको बताया था हाफ कट किया था एंड उसको स्ट्रेट कट कर लिया था। हमने जिंजर भी ऐड कर दिया है एंड नाउ हम इसको कवर कर देंगे ताकि इसका फ्लेवर जो है इसमें आ जाए। Let's check it out what's the condition of our chicken. Oh, you can see it's done and it's looking very yummy and delicious. ये हमारी डन हो चुकी है yummy सी delicious हांडी chicken fry with ginger chili flavor. You can see it's looking too much amazing. So guys, now it's time to dish out our yummy delicious handi chicken fry with chili ginger flavor. It's looking too much amazing and yummy. बहुत ही मज़े की लग रही है and I hope it will be very tasty in taste. So अब हम इसका डिश आउट करेंगे। हमने छोटी सी हांडी ले ली है, ये हमारा बड़ा साइज़ है, हमारा छोटा साइज़। अब हम इसके अपनी छोटी सी हांडी के अंदर अपनी चिकन को ऐड करेंगे यानी कि अपनी यम्मी सी हांडी को ऐड करेंगे। You can see we are adding. It's looking too much amazing guys and ये by look तो इसका बहुत ही अमेजिंग लग रहा है, गुड लुकिंग लग रही है एंड आई होप ये टेस्ट में भी वैसी ही होगी जैसी ये लुक से है। Guys, this was the final and the last look of our yummy handi chicken fry with ginger chili flavor. You can see it's looking too much amazing and delicious. How beautiful it's looking with yummy delicious chili, ginger and coriander. It's looking too much beautiful. Love it too much. So I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ। और जो हमारे चैनल पे न्यू है वो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए। सो आई होप आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। अपने मुल्क का ख्याल रखें, इसी तरीके से हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें। अपने मुल्क का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।